ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءت إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين صدق الله العظيم. मेरे दोस्तों और साथियों और मेरी माओ बहनों और बेटियों, सूरतुल कसस की चंद आयतें तिलावत की हैं। हजरत मूसा अलैहिस सलाम का किस्सा अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत में बड़ी तफसील से बयान फरमाया है, उसी का जिक्र हो रहा है। फरमाया वलम्मा तवज्जह तिल्का मदयन, जब उन्होंने मदयन की तरफ रुख किया, قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरा परवरदिगार मुझे सीधे रास्ते पर डाल देगा। वलम्मा वरद मा मदयन वजद अलैहि उम्मतम मिनन नास यस्कून, जब वो मदयन के कुएं पर पहुंचे तो देखा कि उस पर ऐसे लोगों का एक मजमा है जो अपने जानवरों को पानी पिला रहा है। ووجد من دونهم امرأتين تزودان, और देखा कि उनसे पहले दो औरतें हैं जो अपने जानवरों को रोके खड़ी हुई हैं। قال ما خطبكما, हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने उनसे फरमाया तुम क्या चाहती हो। قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء, उन्होंने कहा हम अपने जानवरों को उस वक्त तक पानी नहीं पिला सकती जब तक सारे चरवाहे पानी पिलाकर निकल नहीं जाते। वह अबूना शेखुन कबीर, और हमारे वालिद बहुत बूढ़े आदमी हैं। फसका लहुमा सुम्म तवल्ला इला ज़िल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी खातिर उनके जानवरों को पानी पिलाया फिर मुड़कर एक साय की जगह चले गए। फकाल रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, और कहने लगे मेरे परवरदिगार जो कोई बेहतरी तू मुझ पर ऊपर से नाजिल कर दे मैं उसका मोहताज हूं। फजात इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया, थोड़ी देर बाद इन दोनों औरतों में से एक इनके पास शर्मो हया के साथ चलती हुई आई। कालत इन अभी यदरूक, कहने लगी मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं, लियज़िया का अजर अमा सकैता लना, ताकि आपने जो हमारे जानवरों को पानी पिलाया उसका बदला दे। फलम्मा जाअहू वकस्सा अलैहिल कसस, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उनके वालिद के पास पहुंचे और उनको अपना सारा किस्सा बयान किया
قال لا تخف تو انہوں نے فرمایا اب آپ ڈریے نہیں. نجوت من القوم الظالمین آپ ظالم لوگوں سے بچ آئے ہیں. اس سے پہلے ہم نے پڑھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک اسرائیلی اور قبطی جو آپس میں لڑ رہے تھے ان دونوں کو جب چھڑوانا چاہا اور آپ نے ایک دوسرے سے جدا کرنا چاہا تو ایک مکہ مارا جس کی وجہ سے وہ اسرائیلی مر گئے اور یہ بات ہوتے ہوتے فرعون تک پہنچی اور انہوں نے قتل کی منصوبہ بندی کی اور ایک آدمی دوڑتا ہوا آیا اور آ کر کہا کہ آپ یہاں سے نکل جائیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے نکل گئے اور مدین کا رخ کیا کیونکہ جو مدین علاقہ تھا یہ فرعون کی بادشاہت کے تحت نہیں تھا, اس کا علاقہ پہلے ختم ہو جاتا تھا, اس لیے آپ مدین تشریف لے گئے. اور جب مدین پہنچے تو وہاں باہر ہی کنواں تھا, اس پر دیکھا کہ بہت سارے لوگ کھڑے ہیں جو اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں. ان کے قریب ہی تھوڑا دور ہٹ کر دو خواتین کھڑی ہیں, ان کے پاس بھی اپنے جانور ہیں. تو ان سے پوچھا بھئی تم دونوں ان سے دور کیوں کھڑی ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ جب تک یہ پانی پلا کر نہیں جائیں گے ہم نہیں جائیں گے, اس لیے ہم دور ہیں. قریب میں ایک اور کنواں تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو دیکھا تو فرمایا وہاں کیوں نہیں جاتی؟ تو کہا وہاں پتھر ہے, اس پتھر کو کوئی ایک دو چار آدمی نہیں اٹھا سکتے, دس آدمی مل کر اٹھائیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے اور اکیلے ہی اس پتھر کو اٹھا کر ایک طرف رکھ دیا, کیونکہ انبیاء علیہم السلام میں ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے 40 جنتی مردوں کی طاقت عطا فرما رکھی. اور پانی پلایا, پانی پلانے کے بعد ان کو روانہ کر دیا. روانہ کرنے کے بعد ایک درخت کے سائے میں آ کر بیٹھ گئے, دعا کی ربی انی انزلت الی من خیر فقیر, اے اللہ جو آپ کی طرف سے اوپر سے آ جائے نا میں اس کا محتاج ہوں. تھوڑی دیر بعد ان دونوں بچیوں میں سے ایک بچی آئی اور حیا کے ساتھ آئی. یہ قرآن نے عجیب انداز بیان کیا ہے, اور آگر کہا کہ میرے والد صاحب آپ کو بلا رہے. وہ بچیاں جلدی گھر پہنچ گئی آج, اس لیے یہ معاملہ ہوا. وہ بچیاں آج جلدی گھر پہنچ گئی تو والد صاحب نے پوچھا کیا بات ہے تم جلدی کیسے پہنچ گئی؟ کہا یہ معاملہ ہوا, ایک شخص تھا وہاں پر جس نے ہمارے جانوروں کو پانی پلا دیا, وہ امانت دار دیانت دار انسان معلوم ہو رہا ہے, کہ بلا کے لاؤ. تو یہ لے کے آئی اور بلا کر لائی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو فرمایا کہ تم میرے پیچھے چلو, آگے نہیں چلنا, پیچھے چلو اور مجھے بتاتی رہو راستہ تاکہ اس راستے سے ہوتے ہوئے پہنچ جائے. اس کی چند باتیں میں انشاءاللہ آگے عرض کروں گا. وہاں پہنچ کر جب ان سے ملاقات ہوئی تو وہ نبی تھے حضرت شعیب علیہ السلام. ان کو جا کر اپنا سارا قصہ بنایا کہ میں وہاں تھا اور وہاں سے یوں نکلا اور یہاں پہنچا. تو اب انہوں نے فرمایا اب ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ اس ظالم قوم سے بچ کر آ چکے ہیں. بڑی اہم بات ہے یہاں پر, حضرت موسیٰ علیہ السلام جب مصر سے نکلے تو زبان پر کیا تھا؟ دعا, رب نجینی من القوم الظالمین, پروردگار مجھے ظالم قوم سے نجات دیجئے. جب مدین کی طرف چلے تب اللہ سے دعا, ربی این یہدینی سوا السبیل, پروردگار مجھے سیدھے راستے کی رہنمائی اور ہدایت عطا فرما دے. جب جانوروں کو پانی پلا دیا تو دعا, ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. انبیاء علیہم السلام کے یہ قصص ہمارے لیے سبق آموز ہیں, یہ کہانی اور قصوں کی کتاب نہیں ہے. بتایا جا رہا ہے انبیاء علیہم السلام ہر وقت اللہ تبارک و تعالی سے مانگتے رہتے تھے اور اللہ کی مدد اور نصرت حاصل کرتے رہتے تھے, کیونکہ اللہ کی مدد اور نصرت اور اللہ سے مانگنا یہ مسلمانوں کا ہتھیار ہے, سب سے بڑا اسلحہ ہے, اس کے بغیر مسلمان کا کام نہیں ہو سکتا. مومن کا کام ہے ہر لمحے میں, یہ ایک ایک لمحے میں مانگ رہے ہیں, ایک ایک لمحہ, ایسا نہیں کہ بہت عرصہ ہو گیا, باہر نکل رہے تو مانگا, چل رہے تو مانگا, وہاں جا کر کام کیا تو مانگا. بتایا جا رہا ہے ایک مومن کا شیوا یہ ہے, وہ ہر وقت اللہ تبارک و تعالی سے مانگتا ہے, ہر وقت اس کی زبان اللہ تبارک و تعالی سے مانگنے میں لگی ہوئی ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی مدد, اللہ کی نصرت, اللہ کی رحمت کے بغیر بندہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعا سکھلائی ہے, یہ سکھلائی ہے دعا,
सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, ये दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका खैरा हाज़ल यौमी व फतहहु व नसरहु व नूरहु व बरकतहु व हुदाहु। ए अल्लाह, मैं आपसे इस दिन की खैर मांगता हूं। इस दिन की खैर तो मांगी, इसके साथ मैं इस दिन की फतह भी मांगता हूं, इस दिन की नुसरत भी मांगता हूं, इस दिन की मदद भी मांगता हूं आपसे, बरकत भी मांगता हूं और हिदायत भी मांगता हूं। ये सारी बातें बहुत ज्यादा मोहताज है तफसीर की, अभी बयान नहीं की जा सकती, लेकिन जिस बंदे के हक में ये वाली दुआ कबूल होगी जो मैंने अर्ज की, उसका वो दिन वारे न्यारे हो जाएंगे इंशाल्लाह, काम बन जाएगा। बहुत सारे काम अटकते हैं, नहीं बनते, ये सारा का सारा हल इसमें मौजूद है, ये बताया जा रहा है। अल्लाह की तरफ तवज्जो हो, अल्लाह से मांगा जाए, अल्लाह से मांगे बगैर काम नहीं बन सकता। असबाब इख्तियार करना जायज है, असबाब इख्तियार करे, लेकिन उन असबाब पर नजर ना हो, बल्कि उन असबाब में तासीर डालने वाली जात अल्लाह पर नजर हो। दुनिया में नक्शा बना लिया कि मैं ये काम यूं करूंगा, उस नक्शे के लिए जिन जिन की जरूरत है उनको भी अपने साथ मिला लिया, लेकिन इस नक्शे में असर डालने वाली जात अल्लाह तबारक व तआला की है, उनकी तरफ तवज्जो हो। कदम कदम पर मांगे, कदम कदम पर मांगे। एक मुसलमान का ये तुर्रा इम्तियाज है, मोमिन का तुर्रा इम्तियाज है, वो अल्लाह से मांगे। आज सारी दुनिया में हमें नजर आ रहा है, सारी दुनिया में असबाब मौजूद है, हिफाजत के असबाब हैं, हिफाजत नहीं है, हिफाजत नहीं है, बच्चों की हिफाजत नहीं, बच्चियों की हिफाजत नहीं, माल की हिफाजत नहीं। ये सिर्फ हमारे पाकिस्तान की बात नहीं, पूरी दुनिया की बात है, पूरी दुनिया में हिफाजत के सारे असबाब मौजूद हैं, लेकिन फिर भी हिफाजत नहीं मिल रही, तहफ्फुज नहीं हो रहा। दुनिया के अंदर मोहब्बत के सारे असबाब मौजूद हैं, हाँ जी, मोहब्बत करने के लिए जो जो चाहिए वो सब मौजूद है, वो घर में लेकर आ जाते हैं, लेकिन मियां बीवी की जिंदगी नहीं बनती, आपस में मोहब्बत नहीं है। सुकून के सारे असबाब घर में इकट्ठे कर लिए, सब कुछ मौजूद है, घर के अंदर इंतजाम है, लेकिन सुकून नहीं मिल रहा। अल्लाह दिखा रहे हैं इस वक्त हमारे अंदर अल्लाह की मदद और नुसरत नहीं, जिसकी वजह से असबाब तो सारे हैं लेकिन ना सुकून है, ना मोहब्बतें हैं, ना इसके अलावा कुछ और बरकतें हमारी जिंदगी के अंदर है। खुद गौर कर लेना चाहिए। और जब बंदा इन असबाब के साथ अपने रब से मांगता है, अल्लाह वहां से काम बनाते हैं कि इसके वहमो गुमान में नहीं होता, वो तो बगैर असबाब के सब कुछ अदा फरमा देता है। असबाब राहत मौजूद ना हो, अपना बंगला मौजूद नहीं है, अच्छा लिबास मौजूद नहीं है, अच्छी रिहाइश मौजूद नहीं है, लेकिन अल्लाह राजी है, रब से मांगने वाला है, तो झोपड़ी में भी अल्लाह इसको बड़े बड़े महल्लात का मजा अता फरमाते हैं। क्यों? इसलिए कि इसने अल्लाह तबारक व तआला से मदद मांगी, इसने अल्लाह से नुसरत मांगी, आज हमने वो छोड़ दी है, हमें छोड़ दी, और हमें सिखाया ही जा रहा है, दुनिया पकड़ो, दुनिया पकड़ो, दुनिया को पकड़ो। हम अपने बच्चे को इब्तदा से ये सिखाते हैं, स्कूलों में डाला उनको, उनको सिखाया, बेटा तूने बड़े होकर पायलट बनना है, तूने डॉक्टर बनना है, तूने इंजीनियर बनना है, तूने फला बनना है, अगर ये नहीं बना तेरा हिसाब किताब कहां से आएगा, खाएगा कहां से, कमाएगा कहां से। आज दुनिया ये कहती है, हर हर आप घर जाकर पूछे, कोई बच्चा जो स्कूल के अंदर पढ़ रहा हो वो अगर मदरसे की तरफ आना शुरू करे, कहा बेटा खाएगा कहां से। तो दुनिया के अंदर जितने दुनिया के अंदर दीन के ऊपर चलने वाले वो कहां से खा रहे हैं, उनको खिलाने वाली जात खिला रही कि नहीं खिला रही, बल्कि वो दुनियादारों से अल्लाह अच्छा खिला रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वजह क्या है? दिमाग के अंदर ये बात बिठाई हुई है, खाएगा कहां से, पैसा कहां से आएगा, माल कहां से आएगा। अरे ये सारी दुनिया के असबाब पर ही नजर है, जरा मौला पर तो नजर करके देखो, रब ताला कहां से कहां तक पहुंचा देते हैं। उस्ताद मोहतरम शेखुल इस्लाम हजरत अकदस हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामोदर कादू फरमाते हैं, एक वाकया बयान किया हजरत ने, फरमाया कि एक नौजवान मुसलमान था, पढ़ पढ़कर आज हमारे यहां ये मुसीबत है, डिग्रियां यहां लेते हैं और चले जाते बाहर हैं, डिग्रियां पाकिस्तान में लो, यहीं से पढ़ो और फिर बाहर चले जाओ, कहां जा रहा है, कमाने जा रहा है, क्यों? मसला वो ये लाखों आ जाए, अरबों आ जाए, और जो बाहर जाने वाले उनके बारे में भी अर्ज कर दूं, वो बेचारे बाहर जाकर वो इंसान इंसान नहीं रहता, सुबह से शाम तक वो चक्की में पिस रहा है, और यहां वाला समझ रहा है मेरा बच्चा भेजा और बड़ा कमा रहा है, पैसा आ रहा है, और भले महल्लात बना लो, बंगले बना लो, उसका पता नहीं उसकी जिंदगी वहां तेल हो रही है, सब कुछ खत्म है उसका। अगर आप झांकेंगे पता चलेगा, कईयों को पता है कि वहां क्या हो रहा है, वो वहां से यहां से वो चला गया जर्मनी, वहां मैं पढ़ूंगा और यूं करूंगा और वो करूंगा, चला गया और वहां जाकर कोई ईसाई लड़की पसंद आ गई, उससे निकाह कर लिया, शादी कर ली ईसाई से, शादी करने के बाद उनके यहां बेटा हुआ। कहा कि मैं नमाज से दूर था, दीन से दूर था, मुसलमान था नाम का, लेकिन सब चीजों से दूर। जब वो बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया तो मैंने एक दिन देखा कि मेरी बीवी मेरे बच्चे को ईसाइयत सिखा रही है,
उस वक्त मेरे दिल पर चोट लगी कि मेरा बच्चा उसको ईसाई बना रही है, तो मैंने उससे झगड़ा किया कि तू इसको ईसाई क्यों बना रही है, तो मेरा बेटा है। उसने कहा तेरा बेटा है तो मेरा भी बेटा है, जिसको मैं सही समझूंगी उसी को सिखाऊंगी। कहा मैं उससे लड़ा, झगड़ा किया, बहस की, मुझे अपने दीन के बारे में पता ही नहीं था। वो हमेशा मेरे ऊपर गालिब आ जाती, उसको अपने दीन के बारे में बड़ा पता था। आज मुसीबत है, हमें फेसबुक से जान छूटे तो पता चले ना दीन है क्या। सुबह भी मैं अर्ज कर रहा था, आज हमारी माओ बहनों बेटियों को भी सोचना चाहिए घरों में हो क्या रहा है। हमारी जान इस मोबाइल से छूटे, फेसबुक से छूटे, यूट्यूब से छूटे, ड्रामों से छूटे, हमारी किस्तें बाकी हैं, अभी फलाने के ड्रामा बाकी है, फलाना ड्रामा बाकी है, फलाने को भी देखना है, फलाने को भी देखना है, वो देखते रहो, जिंदगी इसी में पूरा कर दो, यहां तक कि दुनिया से ही चले जाओ, पता चले कि दीन क्या है, दीन मांगता क्या है, ईमान क्या है, मुतालबा क्या है, कुरान क्या है, अल्लाह तबारक व तआला हमसे मुतालबा क्या कर रहे हैं, उनके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या क्या सिफात है पता ही नहीं। दुनिया के नामवरों, बड़े बड़े क्रिकेटरों के नाम आ जाएंगे, आर्टिस्ट के नाम आ जाएंगे इनको, हाँ जी, लेकिन नाम नहीं आएगा तो अपने महबूब के महबूब सहाबा रिजवानुल मजमईन का नाम नहीं आएगा। अब तो हालत ये हो गई, मैं बिला मुबालगा कह रहा हूं, ऐसे वाकयात मेरे सामने आ चुके, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही नाम नहीं आता बच्चे को, क्योंकि उसको हमने पढ़ाया, बच्चे को हमने भेजा वहां उस स्कूल के अंदर जहां सुबह से शाम तक नाचना सिखाया जाता है, गाना सिखाया जाता है, डांस सिखाया जाता है, और वहां की मिसें भी बच्चों के साथ डांस कर रही हैं, और क्या होगा। तो बहरहाल कहा कि जब ये मैं उससे मैं रोज आगे बहस करता, रोज बहस करता, रोज बहस करता कि तू क्यों सिखा रही है। उसने कहा जो मैं अब मैं क्या सिखाऊं, मेरे पास है ही नहीं कुछ। तो खत लिखा उसने हजरत उस्ताजी को, शेख उल इस्लाम हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी इस्माइल साहब बरकातहुम को, कि मैं इस मुसीबत में हूं, अब मुझे बताइए मैं क्या करूं। मैंने उसको बड़ा समझाया, नहीं मसला हल हो रहा। तो फरमाया कि तुम दो काम कर लो और उसको उस पर राजी कर लो, अगर राजी हो गई तो काम बन जाएगा। दो काम ये कर लो, एक हजरत की किताब है ईसाइयत क्या है, ईसाइयत के बारे में खोलकर बयान किया गया कि ईसाइयत मजहब क्या था और अब क्या बन गया और उसके अंदर अब क्या क्या शामिल कर दिया गया, सारी बताइए कि अब क्या हो गया, इसलिए इस्लाम की तरफ आओ वगैरह वगैरह का। ये उसको को किताब मुताला करे, इंग्लिश में भी है वो किताब। और एक उसको कहो कि बहस ना करो उससे, उसको कहो कि तुम दुआ किया करो रोज, या अल्लाह अगर हजरत ईसा अलैहि सलाम वाला मजहब हक पर है उस पर मुझे चला दे, और अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला मजहब हक पर है तो मुझे उस तरफ कर दे। ये बड़ी अहम बात है, याद रखना चाहिए। आज बहुत सारे लोग आते हैं, क्या जी फलानी जगह गया, उन्होंने कहा हम हक पर हैं, आपके पास आए आपने कहा हम हक पर हैं, हम किधर जाएं, आप दो रकात नमाज पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा यही तर्ज है, हम कुछ और नहीं देते ना, किसी के खिलाफ वो बातें शुरू कर देंगे, यूं करो वो करो ना, दो रकात नमाज नफिल रोजाना पढ़ना शुरू कर दो, जोहर के बाद नफिल पढ़ो, मगरिब के बाद नफिल पढ़ो, ईशा के बाद नफिल पढ़ो, अगर आप सच्चे हैं तालिब हैं और अल्लाह से मांगो या अल्लाह इनमें से जो हक है मुझे उस तरफ कर दे, अल्लाह जरूर आपको हक पर ले आएंगे इंशाअल्लाह, ले आओ इस तरफ। तब मैंने उसको कहा तो मान गई, ये मान गई कि मैं ऐसा करती हूं, और उस किताब का मुताला शुरू कर दिया। इधर उसने दुआ मांगनी भी शुरू कर दी, तो कुछ अरसे बाद खत आया उसका कि अभी तक कोई फर्क नहीं पड़ा लेकिन मांग रही है, वहां मांगने दो। क्या एक दिन उसका यूनिवर्सिटी के अंदर कोई पेपर था, वो गई तो मैं भी साथ गया, वापसी के अंदर वही ड्राइव कर रही थी, मैं साथ बैठा हुआ था, एक जगह गाड़ी रोकी और रोने लगी, हिचकियां बांध बांध कर रोने लगी। तब मैंने कहा पता नहीं क्या हो गया इसको, क्या तकलीफ हो गई, जल्दी से भागकर दूसरी तरफ से आया और उसको निकालने की कोशिश की कि क्या मसला है, बाहर निकाला तो उसने कहा कि मुझे मुसलमान कर दो, मुझे किसी ऐसी जगह ले जाओ जहां मैं मुसलमान हो जाऊं। कहा कि मेरी जिंदगी बदल गई। और उसने लिखा कि आप तो खुदा को दलील से मांगते, मैंने अपनी आंखों से देख लिया, मैंने अल्लाह से मांगा तो मैंने अपनी आंखों से देख लिया। कल लेकर गया, जाकर वो मुसलमान हो गई। कहा अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे बेटे की तरबियत इस्लाम के ऊपर हो रही है। कौन है ये मांगने वाले, ये मांगने वाला हम, हमारी क्या कैफियत है। आज नहीं आएंगे, आमिल के दर पर चले जाएंगे दसियों मरतबा, बाबा के पास चले जाएंगे दसियों मरतबा, फलाने बाबा के पास चले जाओ, फलानी दरगाह पे चले जाओ, फलाने जगह चले जाओ, लेकिन नहीं आएगा रब के दर पर, नहीं आएगा। नमाजों में पढ़ते हैं इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, बार बार मांग रहे हैं, बार बार मांग रहे हैं। अरे ये इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, मदद मांगो तो सही अपने वाला से, अपने रब के सामने आकर कहे तो सही कुछ, अल्लाह के सामने अगर हाथ तो उठाकर देखे, फिर देखे कि रब ताला कहां से क्या बनाते हैं, कहां से कहां तक पहुंचा देते हैं। लेकिन आज वो कैफियत नहीं है। यह हजरत मूसा अलैहि सलाम का वाक्य हमें इस तरफ तवज्जो दिला रहा है। मोमिन का काम है, उसका सबसे बड़ा हथियार, सबसे बड़ा असलहा, सबसे बड़ी कामयाबी की चाबी वो अल्लाह से मांगना है। सब अल्लाह से मांगना है,
اسباب اختیار کرو لیکن اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو، اللہ پھر اس کے اندر اثر اور تاثیر رکھیں گے. اس کے بغیر نہیں ہے، اس کے بغیر کام نہیں بنے گا. اس کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب وہاں پر پہنچے تو وہ دونوں بچیاں ایک طرف کھڑی تھیں. یہ مطلب اسلام میں پردے کا حکم آیا، پردہ کا حکم یہاں آیا، لیکن اس سے پہلے بھی عورتوں کے اندر حیا یہ تھا کہ عورتیں مردوں کے ساتھ اختلاط نہیں کرتی تھی، ساتھ جا کر کھڑی نہیں ہوتی تھی، مخلوط محفل قائم نہیں ہوتی تھی، اس لیے دور کھڑی ہیں کہ جب تک یہ مرد نہ چلے جائے تب تک ہمارے جانوروں کو پانی نہیں پلائیں گی. اور آج ہمارے یہاں مخلوط محفل ہوتی ہے، شادی کے اندر مخلوط تقریبات ہیں، مرد و عورت ایک ساتھ گٹ منڈ ہے، وہیں پر مائیں اپنی بچیوں کو سوار کر لے کر جاتی ہیں، شاید میری بچی کو کوئی پسند کر لے، اعوذ باللہ، کہاں کہاں سے حیا اٹھ رہی ہے. اور پھر اس بچی کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے جب وہ واپس آئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلانے کے لیے تو علست حیا، حیا پر سوار ہو کر آئی، گویا حیا نے اس کو چاروں طرف سے گھیر رکھا تھا. اس کی چال بھی حیا والی، اس کا بول بھی حیا والا، اس کا لباس بھی حیا والا، اس کا طرز بھی حیا والا تھا. اور آج ہمارے اندر وہ گندگی ہمارے اندر آ چکی جو غیروں نے پھیلائی، جو یورپ نے پھیلائی، جو مغرب نے پھیلائی، وہ تہذیب آج ہمارے اندر آ چکی، وہ گندگی تھی جو ہمارے اندر آ چکی اور ہم نے اس کو اٹھا لیا. اس گندگی سے گھر میں ہوگا کیا گندگی آئے گی؟ اس گندگی سے کون پسند کرے گا؟ اللہ اور اس کے رسول پسند کریں گے؟ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایمان اور حیا، ایمان اور حیا. اس سے پہلے یہ یاد رکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر امت کے اندر ایک خصوصی اللہ تبارک و تعالی نے ان کو صفت عطا کی، ایک خصوصی صفت ہر نبی کے اندر، ہر امت کے اندر. کسی امت میں تھا کہ معاف کرنا ان کا شیوا تھا، اگر کوئی ایک گال پر تھپڑ مارتا وہ دوسری گال بھی آگے کر دیتا، ایک اور مار لے، معاف معاف معاف، یہ ان کا شیوا تھا. فرمایا میری امت کی خاصیت، میرے مجھے جو اللہ تعالی نے دین دیا اس کے اندر کیا ہے؟ فرمایا حیا ہے، حیا. یہ حیا ہمارا خاصا، اسی پر آج حملہ ہو رہا ہے. تو آپ نے فرمایا ایمان اور حیا دونوں جڑویں جڑویں، جہاں ایمان ہے وہاں حیا رہے گا. اگر ان میں سے ایک چلا گیا، ایمان جاتا رہا تو حیا بھی باقی نہیں رہتا، اور اگر حیا بھی چلا جائے تو ایمان بھی باقی نہیں رہتا، ایمان بھی باقی نہیں رہتا. آگے عرض کر دوں گا. آج ہمارے ہاں ہو کیا رہا ہے؟ آج گانا عام ہے کہ نہیں ہے؟ ہر ہر گھر گھر کے اندر گانا بج رہا ہے. گھر گھر کو تو چھوڑے، آپ مسجد میں بھی گانا بج رہا ہے نعوذ باللہ، مسجد کو چھوڑے بیت اللہ کے اندر بھی گانا بج رہا ہے نعوذ باللہ، مسجد نبوی کے اندر بھی گانا بج رہا ہے نعوذ باللہ. گانے سے اتنی زیادہ الفت ہو گئی، انسیت ہو گئی نعوذ باللہ کہ اب وہ ہمارے لیے کوئی گناہ نہیں ہے، رچ بس چکا ہے وہ گناہ. یہ غیروں نے ہمارے اندر پھیلایا کہ ان کے اندر پھیلے اور اس طرح ان کے اندر رچ بس جائے کہ ان کی زندگی کا حصہ بن جائے. اب تو موبائل آ گئے ہر طرف، موبائل میں ٹون کون سی لگی ہوئی ہے؟ وہ ٹون لگی ہوئی ہے جو گانے والی ہے، جس پر ناچنے کو دل کرتا ہے، ایسی ٹون لگا رکھی ہے. اور وہ ٹون کہاں بجتی ہے؟ وہ بیت اللہ میں بج رہی ہے جا کر. ایسی ایسی کیفیت بتایا نہیں جا سکتا. ادھر مسجد نبوی میں اذان ہو رہی ہے اور جہاں مؤذن اذان دے رہا ہے وہیں قریب میں کسی کا فون بجا اور جس میں سے وہ گانے کی آواز نکلی پوری مسجد نبوی کے اندر وہ گانا گونج رہا تھا نعوذ باللہ. وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو فرما کر گئے کہ میں موسیقی کو مٹانے کے لیے آیا، ان کی امت اسی موسیقی کو آج زندہ کر رہی ہے. آج آرٹسٹ بننے جا رہا ہے، ہماری مسلمان بیٹیاں ٹک ٹاکر بن رہی ہیں، باقاعدہ شو ہو رہے ہیں ایسے جن میں بچوں اور بچیوں کو گانا سکھایا جا رہا ہے کہ گانا گوا کر انعام دیا جا رہا ہے اس پر، اور ایسے ایسے ڈانس کر رہی ہیں بچیاں کہ ان ایک دن کے اندر ان کی لائک کی تعداد لاکھوں میں پہنچ جاتی ہے. کہ آج بچیاں بھی اس چکر میں ہیں کہ میں لاکھوں اور کروڑوں کمانے والی بن جاؤں. ہمارے گھروں کی بچیاں بھی یہ دیکھ کر اس طرف جا رہی ہیں. کس لیے؟ مسلمانوں کی بچیاں ہیں، یہ کسی اور کی نہیں تھی، یہ مسلمانوں کی بچیاں ہیں، یہ مسلمان امت کی بیٹیاں ہیں جن کی آج کیفیت یہ بن رہی ہے. یہی نوجوانوں کے اندر چکر ہے کہ ان کے ذہن کے اندر یہ بات آتی چلی جا رہی ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ میری امت میں فرمایا کچھ لوگوں کو اللہ خنزیر اور بندر کی شکل میں بدل دیں گے، خنزیر اور بندر کی شکل میں بدل دیں گے. عرض کیا وہ مسلمان نہیں ہوں گے؟ فرمایا مسلمان ہوں گے، نمازیں بھی پڑھیں گے، روزے بھی رکھیں گے، لیکن ان کے اندر چند باتیں عام ہو جائیں گی. فرمایا وہ
गाने बाजे को और गाने वाली औरतों को पसंद करने लगेंगे, शराबें आम हो जाएंगी और एक रात वो इसी लहवो लाभ के अंदर होंगे कि सुबह जब उठेंगे तो उनकी शक्लें खंजीर और बंदर के अंदर तब्दील हो चुके होंगे। ये कौन कह रहा है? ये महबूब किबरिया खातमुल अंबिया सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मामूली बात है, मुहद्दिसीन ने इसकी शरह में लिखा कि या तो यकीनन उनकी शक्ल ही बदल जाएगी, नाउजुबिल्ला नाउजुबिल्ला, या फरमाया शक्ल नहीं बदलेगी, खिंजीर और बंदर वाली उनके अंदर सिफात पैदा हो जाएंगी। खिंजीर के अंदर सिफात है बेहयाई की, बेगैरती की, यह खिंजीर की सिफत है, और बंदर की सिफत है नक्काली की, नक्काली की, यह नकल करना, दूसरों को नकल करना, फैशन नकल कर लिया दूसरों का। अब आप देख ले, जिनको गाने सुनने की आदत है हया रुखसत हो चुकी है, जिस्म पर लिबास बेनाम है, मर्दों के भी और औरतों के भी। हमारी बच्चियों को शोपीस बनाकर दुनिया को दिखाया जा रहा है, इसकी कीमत किसकी नजर में, खुद सोचना चाहिए। आपने बड़ा टॉप कर लिया, टिकटॉकर पर टिकटॉकर बन गए, पैसे आने लग गए, यूट्यूब पर आपने चैनल बना लिया अपना, हर कोई आज इस चक्कर में चैनल बन जाए मेरा, कोई पैसा आना शुरू हो जाए, बना लिया। आपकी कीमत किसकी नजर में है? उलमा की नजर में है? नमाजियों की नजर में है? दाढ़ी वालों की नजर में है? किसकी नजर में आप अच्छे बन रहे हैं? आप अच्छे बने हैं तो गैरों की नजर में बने हैं, यूरोप की नजर में बने हैं, गंदे लोगों की नजर में बने हैं, जिनकी नजरें शहवत परस्ताना है, जिनके अंदर शहवत भरी हुई है, वही नजरों से देख रहे, उनकी नजर में तो अच्छे बन गए, लेकिन अल्लाह की नजर में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में, मुसलमानों की नजर से हम गिर चुके हैं। सोचें कि हम किस तरफ जा रहे हैं, हमारा रुख किस तरफ है, हम आगे जाएंगे तो जाएंगे कहां। कि पहले दौर की खवातीन ये समझती थी, आज घर घर में ये मामला है, घर घर में, उन घरों में जहां से पहले कुरान की आवाज आया करती थी, अब गानों की आवाजें आती हैं, और कोई किसी को रोकता नहीं है। घर में बच्चों को डांस सिखाया जाता है, शबन डांस कर, बाकायदा फेसबुक पर यूट्यूब पर अपने बच्चों की तस्वीरें और उनकी वीडियो शेयर की जा रही है, बाकायदा, ये देखो मेरा बेटा फलां गाने पर कैसा डांस कर रहा है। क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाकर क्या जवाब देंगे? है क्या हमारे पास? हम कौन है? हम किसके उम्मती हैं? हम उन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती जो इस गाने को मिटाने के लिए आए, जो इस बाजी को मिटाने के लिए आए, जिन्होंने इसको खत्म करा और आज उम्मत है कि इन चक्करों में पड़ी हुई है, और हर हर चीज के अंदर इस चीज को शामिल किया जा रहा है, किसी भी चीज से पीछे नहीं हट रहे। खुदा के लिए समझे बात को, खुदा के लिए हमारी जिंदगी किस तरफ है? हम वो तबका जो मस्जिद में आता है, हम अपने मोबाइलों को देखें ना, हम अपने घर की जिंदगी को देखें ना, क्या मुंह लेकर जाएंगे? क़यामत के दिन अल्लाह का सामना किस मुंह से होगा? क्या है हमारे पास? हमारी शादियां गमियां इसके बगैर नहीं होती। शादियों के अंदर क्या हो रहा है? जब तक बड़े बड़े डेक ना लग जाए, सारी दुनिया को गाना ना सुना दीजिए, काम नहीं बनता। इतना ज्यादा ये आम हो चुका कि अब गाने वाली और नाचने वाली और इनको नाम देकर बाकायदा बुलाकर उनके सामने नाचा जाता है। वो खवातीन, वो बच्चियां, घर की जो इज्जत है, वो सब नाचती हुई आती हैं और बाकायदा उनकी वीडियो बनती है। वो बच्ची जिसने अपने शौहर के पास जाना है, शौहर तो बाद में देखेगा, लेकिन दुनिया के पहले सारे लोग उसकी जियारत कर लेना, उज़ु बिल्ला, वो सारे देख ले उसको, मूवी बनाने वाला, तस्वीर बनाने वाला, सारी दुनिया उसको देखे, ये शौहर के पास तो बाद में जाएगी, गंदी नजरें उसके ऊपर पड़ी। याद रखें, जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला की लानत है जो बदनजरी करता है और जो बदनजरी करवाता है। याद रखें, अगर किसी औरत ने अपने आप को ऐसा पेश किया कि लोगों की नजर उसकी तरफ गई और उसको देखा, इस देखने वाले को तो एक गुना मिलेगी, एक लानत मिलेगी, और इस औरत को जिस जिसने देखा, अगर 100 आदमियों ने देखा, ये 100 लानतों के मुस्ताक बनेगी, नाउज़ु बिल्ला, कहां जाएगा? ये मामूली बातें नहीं है, इनको अपने अंदर देखें, हम कहां जा रहे हैं? आज दुनिया के अंदर यही आम हो रहा है ना, यही चीजें सब दिखाई जा रही है, आम की जा रही है। बाकायदा हम अपने बच्चों को ये सिखाते हैं कि यूं करो, यूं करो, यूं करो। खुदा के लिए, जो बच्चे भी यहां मौजूद हैं, बच्चियां मौजूद हैं, ये आप सुन रही हैं, आपने अल्लाह की वलिया बननी है, आपने हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पीछे चलना है, आपने अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा की नकल करनी है, आपने उन जैसा बनना है कि जिन्होंने पर्दे के अंदर यहां तक मामला किया कि अपने जनाजे के बारे में भी हुक्म दिया कि रात को उठाकर ले जाया जाए, जो अपने पर्दे का यहां तक एहतमाम करती थी, हमने उनका, हम उनके नाम लेवाए, मर्दों में भी देखना है, हजरत सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अजमाइन, ये वो हजरत, ये वाकया हमें बार बार तवज्जो दिला रहा है इस तरफ कि हम अपने घरों में अपने अंदर ये चीज पैदा करने की कोशिश करें। अब हम मायूस हो जाएं कि जी हर तरफ तो यही मसला चल रहा है, हम कैसे बचे? आज सबसे बड़ी बात यह है, जिसको कह दो ये हर तरफ यही है, हर तरफ उरियानी है, हर तरफ बेहयाई है, कोई मानता नहीं, कैसे नहीं मानता? बंदा इरादा तो करे,
कदम तो बढ़ा है, आज भी अल्लाह के ऐसे बंदे मौजूद हैं। आपकी बेटियों की शादी भी होगी इंशाल्लाह, बेटों की शादी भी होगी, लेकिन सुन्नत के तरीके के मुताबिक होगी इंशाल्लाह। हो रही है, और जो कर रहे हैं, जो कर रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला को राजी करके, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करके, अल्हम्दुलिल्लाह उनके घरों में मोहब्बतें हैं, उनके घरों में अल्लाह तबारक व तआला ने रहमतें नाजिल फरमा रखी हैं, जो उनको राजी करके जाएंगे। दुनिया के अंदर हमें राजी करने की फिक्र दुनिया वालों को है, जो अल्लाह को राजी करेगा। दुनिया में बीवी अपने शौहर को राजी रखती है ताकि शौहर से पैसा मिलता रहे, शौहर मेरी ख्वाहिशात पूरी करते रहे। औलाद अपने वालिदैन को खुश रखती है कि वालिदैन से मुझे पैसा मिलेगा, चॉकलेट मिलेगी, टॉफी मिलेगी और खर्ची मिलेगी रोज की रोज। और जो बंदा अपने रब को खुश करता है, रोज अल्लाह तबारक व तआला उस पर अपनी रहमत नाजिल फरमाते हैं। आए तो सही इस तरफ, तो मसला मुश्किल नहीं है। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन ही में जवाब है, इसी में जवाब है। हर तरफ से फंस गए, रब की तरफ आ जाओ, अल्लाह की तरफ आ जाओ, रब से मांगने वाले बन जाए, अल्लाह से अर्ज करने वाले बन जाए कि अल्लाह ये हर तरफ मुआशरे के अंदर बेहयाई, हर तरफ गाने की आवाज, हर तरफ ये दस्तक दी जा रही है और हमें उस तरफ खींचा जा रहा है, या अल्लाह आप अपनी मदद शामिल हाल फरमाकर मुझे इससे बचा लीजिए। हाँ, डॉक्टर अब्दुल यारफी रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि अगर अल्लाह ने कल पूछ लिया कि तू क्यों नहीं बचा, तो आपने ये जवाब दिए जी हर तरफ मुआशरा ऐसा था, फिर अल्लाह ने पूछा मुझसे मांगा था, मुझसे मांग लेता तो मैं तेरी मदद करता, तूने तो मुझसे मांगा ही नहीं, क्या जवाब देंगे वहां पर? हम मांगे तो सही, तलब तो लेकर आए, अल्लाह मैं बनना चाहता हूं। आज भी अल्लाह तबारक व ताला आज भी मदद फरमा रहे हैं, आज भी नुसरत फरमा रहे हैं और क्यामत तक फरमाते रहेंगे। जिन्होंने इरादा किया, जिन्होंने हिम्मत की, जिन्होंने कदम बढ़ाया, अल्लाह ने रास्ते खोल दिए, अल्हम्दुलिल्लाह रास्ते खोले। हम भी कोशिश करें, हम भी वहां आए, हम भी रब ताला के सामने आकर अल्लाह से मांगे, फिर देखें अल्लाह तबारक व ताला कहां से कहां तक पहुंचाते हैं। आज सबसे बड़ी वजह ये जो गमों की वजह है, परेशानियों की वजह है, घरों के अंदर सुकून ना होने की वजह है, रिज्क की परेशानी है, फला मामला है, फला मामला है, इन सब में क्या है? तो इस वजह से नहीं हो रहा कि घर में रब के कुरान की तिलावत नहीं हो रही। हां, गाना बज रहा है, हर एक के हाथ में मोबाइल मौजूद है जिसमें गाना चल रहा है, हर एक के हाथ में ये मौजूद है, वो चल रहा है, वो हर कोई सुन रहा है। नौजवान भी अपने कानों में हेडफ्री लगा के बैठे हुए हैं, बस चल रहा है। ये जब ये होगा अल्लाह की रहमत नाजिल होगी। हम माहौल जैसा बनाएंगे वैसे ही काम बनेगा ना। घर के अंदर अगर हम माहौल ऐसा बनाएं, घर के अंदर कलियां लगाएं, घर के अंदर हम बागीचा लगाएं, घर के अंदर हम फूल लगाएं, घर के अंदर हम सब्जा लगाएं, गुलाब का फूल, कलियां लगाएं, तो वहां सुबह सुबह खुशबू फैलेगी, वहां गुलाब का फूल की खुशबू आएगी, कलियों की महक आएगी, वहां पर अच्छे अच्छे परिंदे आएंगे, बुलबुल आएगी, मैना आएगी, तोते आएंगे, अच्छे परिंदे आकर चहकेंगे वहां बैठकर कि ये अच्छी जगह है, और वहां जाकर हमें भी सुकून मिलेगा, हमें भी सांस लेने में आसानी होगी, घर के अंदर खुशबू फैलेगी। और अगर वहीं पर हम कचरा जमा करना शुरू कर दें, रोजाना कचरा जमा हो रहा है, बाग तो कोई नहीं लगाया, गुलाब का फूल तो कोई नहीं लगाया, गंद का घर का जितना कचरा है वो जमा किया, एक महीने के बाद क्या होगा? वहां बिच्छू भी पैदा होंगे, वहां सांप भी पैदा होंगे, वहां जहरीले कीड़े भी पैदा होंगे, उसकी बदबू से घर वाले भी परेशान होंगे, और वहां से जो तकलीफ आएगी उससे भी परेशान होंगे। हम देखें हमने अपने घर में कुरान का बागीचा लगाया कि नहीं लगाया, हमने अपने घर में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की कलियां लगाई कि नहीं लगाई, या घर के अंदर कचरा जमा हो रहा है, या घर के अंदर हर एक के हाथ में मोबाइल है और वो फिल्म का शहदाई है, गाने का शहदाई है, और ऊंची ऊंची आवाज से गाने लगा रखे, परवाह ही नहीं। पहले तो इससे डरते थे कि गाना किसी ने बड़े ने सुन लिया तो क्या कहेगा, कैसा नालायक इंसान है तू, ये काम करता है, लेकिन आज नहीं, इसलिए कि वो जिंदगियों में रच बस जा रहा है। नाउज़ुबिल्ला, अल्लाह महफूज फरमाए, तो मामूली बात नहीं। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गाना दिल में इस तरह निफाक पैदा करता है जिस तरह खेती के लिए पानी, पानी खेती को जाके उगाता है। निफाक उगा, नमाज वो पढ़ने वाला हो, वो रोजा रखने वाला हो, वो जो कुछ भी दीन का काम करने वाला हो, लेकिन साथ गाने सुन रहा है, एक गाने की नहुसत उसके ऊपर आ जाएगी। ये गाना सुनने वाला दिल में निफाक, निफाक होगा, सामने कुछ और होगा, अंदर से कुछ और होगा, जो मुनाफिक की निशानी है उसके अंदर पैदा होना शुरू हो जाएगी। ये जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अर्ज करता था बंदर और खिंजीर वाली कैफियत, हया चली गई, नक्काली, आज नक्काली है, जो देख लें आप, हर गंदे लोगों की तरफ से कोई फैशन निकल आए, हमारी मां बहन बहू बेटी और हमारे नौजवान सब उसी चक्कर में, चलो भाई पड़ जाओ इसके पीछे, ये उसी के चक्कर में पड़ गए। इनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत नजर नहीं आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज्यादा खूबसूरत चेहरा किसी का हो सकता है? सबसे अजमल आप, सबसे अकमल आप, सबसे खूबसूरत आप, सबसे ज्यादा आप खूबसूरत, लेकिन इनको आज दूसरों के चेहरे खूबसूरत लग रहे हैं। नाउज़ु बिल्लाह, हुजूर जैसा चेहरा बनाने में हमें तकलीफ हो रही है, और हम समझ रहे हैं शायद इसके अंदर मैं अपनी नाउज़ु बिल्लाह बेइज्जती समझ रहा हूं। नाउज़ु बिल्लाह, ईमान कहां जाएगा? खुद सोचें, जो हुजूर की शक्ल को पसंद नहीं करता, समझते कुरान आज नाकाबिले अमल है। नाउज़ु बिल्लाह,
हदीस नाकाबिले अमल है नाउजु बिल्ला, दीन पर अमल नहीं हो सकता नाउजु बिल्ला, यह सिखाया जा रहा है। आज आप जाकर नौजवान नस्ल से पूछे तो सही, जिनको हमने यूनिवर्सिटियों में डाल रखा है, पूछे इनसे कितने ऐसे नौजवान जो बात यही करते हैं कि कुरान में ये बात बताई, कौन अमल करेगा इस पर, कैसे अमल करेंगे, आप तो फलानी बात से भी रोक देते हैं, फलानी से भी रोक देते हैं, कैसे काम चलेगा। अरे अल्लाह के बंदे करके तो देख, हिम्मत तो कर। हमने समझ लिया दुनिया के अंदर इन चीजों के अंदर शायद लज्जत है, शायद लुत्फ है, लुत्फ बुत कुछ भी नहीं है, लुत्फ तो अल्लाह के नाम में है, लज्जत तो अल्लाह के नाम में है। हमें महसूस नहीं हो रही इसलिए कि हमें नफ्स के जहरीले सांप ने काट लिया है। जिसको जहरीला सांप काट लेना उसका जायका खराब हो जाता है। कैसा खराब होता है? बुखार वाला खराब नहीं होता, इसका उलट होता है। अगर सांप काट ले तो जवान का जायका मीठा हो जाता है, इसकी वजह से हर चीज उसको मीठी लगती है। जब उसका इलाज किया जाता है, इलाज में तब कामयाबी होती है जब कहा जाता है इसकी जबान का जायका अब कड़वी चीज को कड़वा महसूस करे, वरना वो कड़वे को भी मीठा महसूस करता है। ये नफ्स ने डस लिया इसलिए गुनाहों का मजा नाउजु बिल्ला महसूस हो रहा है, इसलिए गाने का मजा नाउजु बिल्ला महसूस हो रहा है, इसलिए फेसबुक और यूट्यूब और गंदी फिल्में और गंदी चीजें उनका मजा महसूस हो रहा है। लेकिन जिस वक्त ये सांप का डसा हुआ बंदा इस सांप के डसे हुए से निकलकर तौबा करके अपने रब के सामने सच्ची तौबा करके आहुजारी करके अश्कबारी करके बेकरारी दिखाकर अपने रब की यारी को पाएगा, उस दिन पता चलेगा आज मुझे अपने रब के कुरान पढ़ने में मजा आया है, अल्हम्दुलिल्लाह इस कुरान में मजा है। कुरान का मजा अलग है, सजदे का मजा अलग है, रुकू का लुत्फ भी कुछ और है, और रब के सामने कयाम करके उसके अंदर तिलावत करने का लुत्फ भी कुछ और है। हम क्या जाने, हम करके देखे तो पता चले ना, ये चीजें निकले इससे तो पता चले, और ये गंध इतना दिमाग के अंदर भर जाता है। ये मैं आज एक दुआ कर रहा हूं, उस दुआ के अंदर अजीब बात इरशाद फरमाई है। ये जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया, एक दुआ है, और ये गम और परेशानी किसी को हो, जो बंदा ये दुआ पढ़ेगा वो सहाबी फरमाते उसका गम और परेशानी दूर हो जाएगी। क्या मुझे ये गम था, परेशानी थी, आपने मुझे दुआ बताई, मैंने वो पढ़ी, फरमाया मेरा गम और परेशानी दूर हो गई, मैं खुद भी पढ़ता हूं, घर वालों को भी मैंने सिखाया और उनको समझाया कि तुम भी ये पढ़ा करो। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशाद फरमाया, यह हदीस दुआ सिखलाई। क्या दुआ सिखलाई? अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुका, ए अल्लाह बेशक मैं आपका बंदा हूं, वबनु अमतिका, और मैं आपकी बंदी का बेटा हूं, आपकी बंदी का बेटा हूं, वबनु अब्दी का, और आपके बंदे का बेटा हूं, नासियती बियदिक, मेरी पेशानी आपके कब्जे में है। याद रखिए यहां नासियती का आया, मेरी पेशानी आपके कब्जे में है। माज़िन फी या हुक्मुक, तेरा हुक्म मेरे अंदर जारी है। अदलुन फी या कजाउक, आपका फैसला अदल वाला है। असअलुक बिकुल इस्मिन हुवा लका समैत बिही नफ्सका, मैं आपसे आपके उस खास नाम से सवाल करता हूं जो आपने अपना नाम खुद रखा है। औ अल्लमतहु अहदा मिन खल्किक, या आपने अपनी मखलूक में से किसी को सिखलाया है। औ अनज़लतहु फी किताबिका, या आपने वो नाम अपना अपनी किताब में नाजिल किया है। अव इस्तअसरत बिही फी इल्मिल गैब, या आपने इल्म गैब में उसे अपने पास रखने को तरजीह दी है। अन तजअलल कुरआन रबीअ कल्बी, ये कि कुरान करीम को मेरे दिल की बहार बना दीजिए। वह नूर सदरी, मेरे सीने का नूर बना दीजिए। वह जिला हुजनी, और मेरे गम को दूर करने वाला बना दीजिए। वह जहाब हम्मी, और मेरी फिक्र को ले जाने वाला बना दीजिए। सुभान अल्लाह, क्या दुआ है। फरमाया मैंने ये दुआ की, अल्लाह तबारक ने मेरा गम दूर फरमा दिया। इसमें फरमाया नासियती, ये जो इंसान के अंदर जितने इख्तियारात चलते हैं ना, एक दिमाग है, दिमाग के आगे अल्लाह ताला ने इस पेशानी के अंदर एक हिस्सा ऐसा रखा है जिसमें इंसान के तमाम इख्तियारात हैं, अच्छे भी और बुरे भी, बंदा उन इख्तियारात को इस्तेमाल करता है। आज की साइंस ये कह रही है, ये अल्लाह ने पहले बता दिया था, साइंस आज कह रही है, ये जो इंसान की पेशानी, अगर किसी का खुदा ना खासा सामने वाला हिस्सा कट गया तो वो बंदा फैसला करने की कुदरत नहीं रखता, फैसला नहीं कर सकेगा। अल्लाह ने यहां पावर रखी है फैसले की, और इसी नासिया को, इसी पेशानी को हुक्म दिया है सज्जे मिलाकर मेरे दर पर रखो, राख रखो, अपने आप को मिटा दो। या अल्लाह, इसके अंदर जितने गंदे इख्तियारात हैं, गंदे ख्यालात हैं, रब्बा मैंने आपके सामने सब खत्म कर दिए, आप मेरी पेशानी पकड़कर मेरे कस्द और इख्तियार को सीधा फरमा दीजिए। ये यहां लाकर रखा है इसने, इसलिए हुक्म है अपनी पेशानी नीचे रखो जमीन पर, और जमीन पर रखकर अपने रब से आरजू करो, अपने रब से इल्तिजा करो, फिर देखो अल्लाह तबारक व तआला कहां से कहां पहुंचाते। कम काम करके तो देखे, रब ताला ने तो इंतजाम पूरा किया हुआ है, हम ही नहीं है काम करने वाले, यहीं है ना सब कुछ,
जब इंसान सजदे में जाता है तो आज ये साइंस ये कहती है, डॉक्टर ये कहते हैं, इंसान के जिस्म का सारा खून जमा होता है और जमा होकर दिमाग में आता है और वो सारा जोर इसी जगह पर डालता है, ये इसी जगह पर, और इस जगह के अंदर जो कुछ है ये कस्दो इख्तियार उसका है। ये जब बंदा अपना अपने अल्लाह के हवाले कर देता है तो काम बन जाता है। इसलिए हजरत मूसा अलैहि सलाम ने क्या फरमाया था, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, क्या इल्तिजा है, मोहताज भी है, ऐसी जगह पर पहुंचे जहां कोई जानने वाला नहीं है, वहां जरूरत भी है, सब चीजों की जरूरत, कोई घर नहीं, कोई मकान नहीं, कोई खाना नहीं, कोई जानने वाला नहीं है, लेकिन वहां आकर अपने रब से क्या फरियाद कर रहे, या अल्लाह जो आप ऊपर से नाजिल करेंगे ना मैं उसी का मोहताज हूं, मैं अपनी कोई दिली तमन्ना नहीं रखता, आप जो दे देंगे मैं उस पर उसका मोहताज हूं। अल्लाह की तरफ नजर ऐसी बंदे की, या रब्बा आप जो अता फरमाएंगे मैं उसी का उसी के ऊपर राजी हूं। मैं हम अपने लिए खुद अपनी रजा तलाश कर रहे, नहीं मुझे यूं मिलना चाहिए, मुझे यूं मिलना चाहिए। इन नौजवानों को अर्ज कर रहा हूं, आप ये कहते हो मेरी 10 लाख तनख्वाह होनी चाहिए, आप अपनी कीमत खुद क्यों लगा रहे हो अल्लाह के बंदे। कुछ भी मिल रहा है अगर हलाल मिल रहा है, अपने घर के करीब मिल रहा है, अपने शहर में मिल रहा है, अपने मुल्क में मिल रहा है, यही रहो, कम अज कम दीन के साथ लगे तो रहोगे, वरना ये दीन हाथ से चला जाएगा, चला जाएगा। शहर में होना, अपने घर के करीब होना, अपने मुल्क में होना बड़ी नेमत है, जहां पर हम दीन पर आजादी से अमल कर सकते हैं। कान में आवाज पड़ती रहती है कुरान की, कान में आवाज पड़ती रहती है अजान की, ये आवाजें पड़ती रहेंगी काम बनेगा। और आज तो क्या करें, अजान की आवाज क्या पड़ेगी, बच्चा पैदा हो जाए तो गुट्टी तो दिलवानी है, साथ अजान भी दिलवानी है, लेकिन इसके बाद घर लाकर उसके कानों में गाने सुनवाने हैं, गाने सुनवाने। बच्चा रो रहा था इसलिए मैंने मोबाइल की टून लगा दी, वो बच्चे को उसी वक्त से दिमाग में भरना शुरू कर दिया। ये याद रखें, 7 साल तक जो बच्चे के दिमाग में भरा जाएगा ना, 7 साल तक होता है ये काम, 7 साल तक अगर हमने अच्छा भरा ना तो उसके दिमाग के अंदर जो भरा, खाली तख्ती है बिल्कुल, जो भर रहे यही आगे 7 साल में निकलेगा, 7 साल में निकलेगा। आगे 8 साल से 14 साल तक देखो बच्चा क्या करता है। आज हर एक अपने घरों में देख ले, उन बच्चों को देखो 8 साल से 14 साल के बच्चे अपने अंदर से क्या निकाल रहे हैं। हमने उनके अंदर जो डाला वो निकलेगा बाहर, हमने गना डाला, हमने गंद डाला, दुनिया की गंदी तहजीब उसके दिमाग में डाल दी, अभी से डालना शुरू कर दी। हम समझते इसको पता ही नहीं, पता कैसे नहीं, पता है इसको, इस बच्चे को पता है, ये सारी चीजें महफूज कर रहा है, ये सारी चीजें अपने अंदर ले रहा है, ये अपने अंदर महफूज कर रहा है। और वो बच्चा जब सो जाता है, समझते हैं बच्चा सो रहा है, बच्चा सो नहीं रहा, याद रखें बच्चा सो रहा है, दिमाग जाग रहा है। आज जो बड़े बड़े तरबियत देने वाले हैं ना, वो समझाते हैं कि जब अपने बच्चे को आपने कोई तरबियत देनी है, जब वो सो जाए ना उस वक्त आप उसके पास अच्छे अच्छे जुमले बोलो, बेटा तूने ये करना है, बेटा तूने ये करना है, बेटा तूने ये करना है, बेटा तू कुरान पढ़ेगा, तू ये करेगा, तू नमाज पढ़ेगा, ये अच्छे अच्छे जुमले बोलो, ताकि उसका दिमाग उस चीजों को महफूज करना शुरू कर दे। आज दुनिया कह रही है कि यूं करो अपने बच्चों को, उसका दिमाग सोया नहीं, कहते बच्चे को सोने दो बाद में झगड़ लेंगे, बच्चा सो जाए फिर अपन दूसरे मामलात कर लेंगे, फिर सब कुछ हो रहा है, मां बच्चे को सुला दिया, कब बच्चा सो गया, अब वो साथ बैठी ड्रामा देख रही है, फिल्म देख रही है, कुछ और देख रही है, उसका असर नहीं जा रहा बच्चे पर, वो ना समझे कि इसका असर नहीं जा रहा है इसका असर, और ये बड़ा होकर यही काम करेगा, जो अंदर डालोगे वही निकलेगा। इसलिए खुदा के लिए, खुदा के लिए, खुदा के लिए हम सोचें, हम दुनिया में किस लिए आए थे, हमारा नाम मुसलमानों वाला, हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत बनने का हमें शर्फ हासिल हुआ, इससे बड़ी और क्या फजीलत हो, हाँ जी इससे बड़ी और क्या फजीलत हो, हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ही है, उम्मत ही है, फिर मुसलमान है, इस्लाम है, फिर नमाज है, रोजा है, अल्लाह ने मस्जिदें दी हमें, अल्लाह ताला ने कुरान दिया हमें, हुजूर ने अपनी सुन्नत दी हमें, ये सारी चीजें हमारे पास मौजूद है, हम क्यों दूसरों की तरफ देखें, हम तो बहुत मालामाल हैं, हम जैसा अमीर दुनिया में कोई हो तो सामने आए, हमारे पास वो कुछ है किसी से दुनिया के पास कुछ नहीं, सारी दुनिया हमारी मोहताज, हम किसी के मोहताज नहीं है, इस कुरान की मोहताज है, इस हदीस की मोहताज है। जब तक वो इसको अपनी जिंदगी में नहीं लाएगी सुकून नहीं आएगा, और आज बाहर की दुनिया इस्लाम की तरफ लपक रही है, लपक रही है, इसलिए लपक रही है, उनको सुकून चाहिए। मैंने अर्ज कर दिया, रब से जब तक नहीं मांगा, उन्होंने अपने पास, उनके पास वसाइल बहुत है, हमसे बढ़कर है वसाइल, उनके घरों, उनकी रिहायशियां अगर देख ले तो वहां क्या कुछ है उनके पास, उनके किचन कैसा है, उनका ड्राइंग रूम कैसा है, उनके घरों में क्या क्या उनके पास सब कुछ मौजूद है, नहीं मौजूद तो सुकून मौजूद नहीं है। वैल्यूम 5, वैल्यूम 10 और ना जाने क्या कुछ गोलियां खाकर सोते हैं, उनको सुकून नहीं आता, तबीयत में चैन नहीं आता, और वो सुकून अल्लाह मुसलमान को झोंपड़ी के अंदर भी अता फरमा देते हैं, जिसकी तलाश में सारी दुनिया फिर रही, वो इस कुरान में है। हम कुरान से जुड़े, हम अल्लाह तबारक व तआला से जुड़े, हम हुजूर सल्लम की सुन्नत से जुड़े, इसलिए अपना ये कर लो। हजरत डॉक्टर अब्दुल यासी रहमतुल्लाह फरमा करते थे, अरे अपने अल्लाह से चुपके चुपके बातें करते रहा करो, सुभान अल्लाह क्या बात है,
दुनिया से क्या बात करनी, चुपके चुपके ये घंटों घंटों जो मोबाइल पर आप दूसरी खवातीन से बात कर रही हैं, खवातीन और मर्द पता नहीं क्या क्या बातें होती हैं, और ये नौजवान लड़के और लड़कियां लगे रहे रात डेढ़ डेढ़ दो दो तीन तीन चार चार घंटे कल पैकेज हो रहे हैं और बातें हो रही हैं। अरे कभी अल्लाह से भी इतनी बात की है? दुआ मांगते हुए अगर तीन मिनट से ऊपर हो जाए तो हमारी जान पे बन जाती है। लंबी दुआ करा दी इमाम साहब ने आज, लंबी दुआ हो गई। अरे अल्लाह से बातें करते हुए क्यों शर्म आ रही है, क्यों यहां से भाग रहा है? इसलिए भाग रहा है कि दिल में मौला नहीं है, दिल में गैरुल्लाह है, उसी से बात करने को दिल कर रहा है। वरना जिसके दिल में मौला हो वो तो घंटों घंटों अपने रब के सामने हाथ उठा के बातें करता रहता है, उसको हाथ उठाने की भी जरूरत नहीं, उसको नमाज के वक्त की भी जरूरत नहीं कि नमाज का वक्त आएगा तब मांगेंगे, वो हर वक्त मांगता रहता है। इसे हजरत डॉक्टर साहब ने फरमाया, हजरत डॉक्टर दुलजारफी रहमुल्लाह ने, अल्लाह से चुपके चुपके बातें करते रहा करो, जब भी कोई मसला या अल्लाह ये मसला आ गया हल फरमा दे, या अल्लाह ये मसला आ गया हल फरमा दे, या अल्लाह ये मसला आ गया हल फरमा दे, दिल दिल में अल्लाह से मांगते रहो और करके देखें अल्लाह इस पर क्या अता फरमाते हैं, करके देखें दिल को यकीनन सुकून मिलेगा, तबीयत के अंदर चैन आ जाएगा, रब ताला की इनायात और रहमतें मुतवज्जे होंगी इंशाल्लाह। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी जिंदगी के अंदर इस चीज को लेकर आए। दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर्रहीम। मालिक यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु वइय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लजीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलाद्दालीन। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم। या इलाह आलमीन, या रब रहीम, हमारी सीरत और सूरत को अपने प्यार के काबिल बना लीजिए मौला करीम। या इलाह आलमीन, या रब रहीम, या ज़ुल जलाली वल इकराम। या अल्लाह, हम जैसे जैसे कुरान पढ़ते पता चलता है हमारे अंदर तो कुछ भी नहीं है, हमने आपको खुश करने वाले अमल नहीं किए, हम तो कदम कदम पर आपको नाराज कर रहे हैं मौला। ए इलाह अलामीन, ए अरहम राहिमीन, या ज़ुल जलाली वल इकराम, ये बंदे और बंदियां आपके दर पर हाजिर हैं। या अल्लाह, हमारी हमारे वालिदैन की, बीवी बच्चों की, बहन भाइयों की, दोस्तों अहबाब की, तमाम रिश्तेदारों की, अहले पाकिस्तान की, पूरी उम्मत मुस्लिमा की मग़फ़िरत फरमा दीजिए मौला करीम। ए इलाह अलामीन, ए अरहम राहिमीन, या ज़ुल जलाली वल इकराम, हमारे या अल्लाह तरजीहात को बदल दीजिए। या अल्लाह, अपनी रजा को सबसे मुकद्दम रखने की तौफीक अता फरमा, अपने दीन को सबसे मुकद्दम रखने की तौफीक अता फरमा मौला करीम। इलाह अलामीन, है अरहम राहिमीन, या ज़ुल जलाली वल इकराम, हमारी जबान का मजा, हमारे कानों का सुरूर, हमारे आंखों की ठंडक या अल्लाह अपने कुरान के अंदर रख दीजिए मौला करीम। गंदी नजरों से, गंदी चीजों से, गंदे गानों से, इन तमाम चीजों से हमारे कानों को, और गंदे मनाजिर से हमारी आंखों को, और गंदे अल्फाज से हमारी जबान को, गंदे ख्यालात से हमारे दिल को पाक फरमा दीजिए मौला करीम। इलाह अलामीन, है अरहम राहिमीन, या ज़ुल जलाली वल इकराम, या अल्लाह, या अरहम राहिमीन, या अरहम राहिमीन। बालिग होने के बाद से अब तक जो कुछ हमसे नालायकियां हुई हैं, जो कुछ हमने आपकी नाफरमानियां की है, कमीनेपन किए मौला करीम, इलाह अलामीन, हम लोगों से छुपते रहे लेकिन आपसे कौन छुप सकता है, हम इस तरफ तवज्जो न हुए, अपनी तन्हाइयों को खराब करते रहे मौला करीम। इलाह अलामीन, है अरहम राहिमीन, या ज़ुल जलाली वल इकराम, या अल्लाह, या अल्लाह, हम सच्चे दिल से तौबा कर रहे हैं, या अल्लाह, हम सच्चे दिल से आपसे मांग रहे हैं मौला करीम। इलाह अलामीन, है अरहम राहिमीन, हम सब की तौबा को अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमा लीजिए, हम सबको बाहया बा वफा बा खुदा बना दीजिए, हम सबको बाहया बा वफा बा खुदा बना दीजिए मौला करीम। इलाह अलामीन, है अरहम राहिमीन, या ज़ुल जलाली वल इकराम, या अल्लाह, जो कुछ हमने आज पढ़ा सुना या अल्लाह, उस पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमा दे या अल्लाह, बार बार अपनी जात से हम सबको मांगना नसीब फरमा दे मौला करीम। इलाह अलामीन, है अरहम राहिमीन, या ज़ुल जलाली वल इकराम, या अल्लाह, या अरहम राहिमीन, यकीन के साथ, पूरे पुख्ता यकीन के साथ या अल्लाह दुआ करने की तौफीक अता फरमा दीजिए मौला करीम। इलाह अलामीन, है अरहम राहिमीन, हम आपके बंदे हैं, सब कुछ हमारा आपके ही इख्तियार में है, हमारी पेशानी आपके कब्जे कुदरत में है, जिस तरफ चाहे आप फेर सकते हैं मौला करीम। इलाह अलामीन, ए अरहम राहिमीन, या ज़ुल जलाली वल इकराम, या अरहम राहिमीन, अगर हमारे लिए बुरी तकदीर का फैसला हो चुका है, कज़ाए सू हो चुकी है हमारे लिए, या अल्लाह, आप बादशाह हैं, आप बादशाह हैं मौला करीम, आप बादशाह हैं, आप अपने फैसलों को बदल सकते हैं। या अल्लाह, हमारी सूए कज़ा को हुस्ने कज़ा से बदल दीजिए, या अल्लाह, हमारी सूए कज़ा को हुस्ने कज़ा से बदल दीजिए
مولائے کریم ہے الہ العالمین ہے رب العالمین قرآن کریم کو یا اللہ یا الہ العالمین ہمارے دل کی بہار بنا دیجئے, ہمارے سینے کا نور بنا دیجئے, ہمارے غم کو دور کرنے والا بنا دیجئے, یا الہ العالمین ہماری فکروں کو لے جانے والا بنا دیجئے, یا ذل جلال و الاکرام فکر و غم کو دور فرما کر یا اللہ دلوں میں اپنی اشد محبت عطا فرما دے, یا اللہ غموں کو دور فرما کر یا اللہ راحت چین خوشی نصیب فرما دیجئے. مولا کریم الہ العالمین اے رب العالمین ہمارے گھروں میں بھی مسجدوں والا ماحول بنا دیجئے, یا اللہ ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو یا اللہ خواتین کو بھی اپنے گھروں میں دین پر چلنے والا بنا دیجئے, یا اللہ نمازوں کا پابند بنا دیجئے, ہم سب کو نمازوں کا پابند بنا دیجئے, یا اللہ قرآن کی تلاوت کا پابند بنا دیجئے. مولا کریم الہ العالمین نماز سے محبت پیدا کروا دیجئے, یا اللہ قرآن سے محبت پیدا کر دیجئے. مولا کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین صبح و شام قرآن کی تلاوت کرنے والے بن جائیں. یا اللہ اپنے موبائلوں کو پاک کرنے کی توفیق عطا فرما, ان موبائلوں میں یا اللہ اپنا قرآن رکھنے کی توفیق عطا فرما, یا اللہ ان موبائلوں میں حمد و نعت رکھنے کی توفیق عطا فرما, ان موبائل کو تمام گندگیوں سے پاک کرنے والا بنا دے, استقامت عطا فرما دے, یا اللہ اپنی ہمت کو استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما دے, مولا ہمت کو استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہم تاریکیوں میں ہیں, یا اللہ ہم ظلمتوں میں ہیں, یا اللہ ہم گناہوں کے اندھیروں میں ہیں. مولا کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین ہم سب کو گناہوں کے اندھیروں سے نکال کر یا اللہ اپنی رحمت کی روشنی میں لے کر آ جائیے. مولا کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام یا اللہ جتنے سامعین موجود ہیں, جتنی خواتین موجود ہیں, ہم سب کے دلوں میں جتنی جائز تمنا ہے یا اللہ پوری فرما دیجیے. مولا کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام یا اللہ جن جن ساتھیوں نے دعا کے لیے کہا, کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے, امید رکھتے ہیں پیغام پہنچائے نہ پہنچ سکا, یا اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما دیجئے. مولا کریم الہ العالمین جتنے بیمار ہیں, گھروں میں بیمار ہیں, ہسپتالوں میں بیمار ہیں, ہمارے یہاں جو ساتھی آئے ہوئے ہیں, خواتین آئی ہوئی ہیں, ہم میں سے کوئی بیمار ہے, یا اللہ ہمارے اعزہ و اقربا میں کوئی بیمار ہے, یا اللہ سب کو اپنے صحت کے خزانوں سے, صحت کی دولت سے مالا مال فرما دیجئے. مولا کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین ہماری اولادوں کو, ہماری نسلوں کو, قیامت تک آنے والی نسلوں کو ایمان پر, دین پر قائم فرما دیجئے. مولا کریم الہ العالمین یا ذل جلال والاکرام اپنی اولاد کی جس طرح تربیت کرنی چاہیے تھی ہم نہیں کر سکے, مولا ان کی حفاظت فرما دے, دائیں بائیں اوپر نیچے ہر طرف شیطانیت ہے, ہر طرف شیطان ان کو اپنی طرف کھینچنے کے چکر میں ہے, یا اللہ ان کے لیے ہمیں اپنے گھروں میں, اپنے اسکولوں کے اندر یا اللہ پاکیزہ ماحول بنانے کی توفیق عطا فرما, ان بچوں کو پاکیزہ ماحول میں رہنے والا بنا دے, ان سب کو بھی مسجد کے ساتھ جوڑ دیجئے. مولا کریم بچیوں کو بھی جوڑ دیجئے, یا اللہ عفت اور پاک دامنی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجئے, گھروں میں اتفاق اتحاد محبتیں پیدا فرما دیجئے. مولا کریم گھروں میں اتفاق اتحاد محبتیں پیدا فرما دے, گھروں سے اختلافات اور جھگڑوں کو ختم فرما دے. مولا کریم جو شوہر اپنی بیویوں پر ظالم ہے, یا اللہ ان کے دلوں میں نرمی اور رحم پیدا فرما دیجئے, جو والد اپنے بچوں پر ظالم ہے اور مارتے ہیں پیٹتے ہیں ان کو, یا اللہ ان کو بھی نرم دل اور رحم دل فرما دیجئے. مولا کریم اور جو بیوی اپنے شوہروں کی نافرمان ہے ان کو اپنے شوہروں کا فرما بردار بنا دے. مولا کریم الہ العالمین گھر گھر میں سکون نازل فرما دے, یا اللہ اس سکون نازل کرنے کے لیے گھر سے جن جن چیزوں کو نکالنا ضروری ہے ان سب کو گھر سے نکال کر گھر میں تلاوت, گھر میں نماز, گھر میں ذکر و اذکار کا ماحول بنانے کی توفیق عطا فرما دے. مولا کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام یا اللہ یا ارحم الراحمین ہم سب کا خاتمہ ایمان پر نصیب فرما کر, قبر کے عذاب سے بچا کر, کل قیامت والے دن اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر عطا فرما کر بغیر حساب و کتاب کے جنت میں دخول اولی عطا فرما. مولا کریم ایسے اعمال کرنے والا بھی بنا دے, ایسے اعمال کرنے والا بھی بنا دے, ظلمتوں والے, تاریکیوں والے, گناہوں والے اعمال سے ہم سب کی حفاظت فرما دے. جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان دوری اتنا ہمارے اور گناہوں کے درمیان دوری پیدا فرما دے. یا اللہ گناہوں سے نفرت پیدا کروا دے, یا اللہ گناہوں سے نفرت پیدا کروا دے, گانے سے, موسیقی سے, یا اللہ ہم سب کی حفاظت فرما لیجئے, ہم سب کی حفاظت فرما لیجئے. اے الہ العالمین ہم آپ کا بننا چاہ رہے ہیں ربا. اے اللہ یا ذل جلال والاکرام نفس و شیطان, معاشرہ, یہ سب ہمیں اپنی طرف کھینچ رہا ہے. یا اللہ آپ کی ذات ان سب سے زیادہ طاقتور ہے, آپ سب سے بڑے ہیں مولا کریم. اے اللہ ہم سب کو اپنی ذات سے چپکا لیجئے. مولا کریم, مولا کریم ہم سب کو اپنے دین کے ساتھ وابستہ فرما دیجئے, مرتے دم تک اسی دین سے وابستہ رکھیے. یا اللہ جس طرح اب تک آپ نے ہمیں نعمتوں میں رکھا ہے, نعمتوں میں رکھا ہے, مولا مرتے دم تک اسی طرح نعمتوں میں رکھیے گا. یا اللہ آزمائش سے ہم سب کی حفاظت فرما لے, آزمائش سے ہم سب کی حفاظت فرما لے. مولا کریم مالی آزمائش ہو یا دین کی آزمائش ہو, ایمان کی آزمائش ہو, جسم کی آزمائش ہو, اولاد کی آزمائش ہو, گھر کی آزمائش ہو, کوئی بھی, ان سب سے ہم سب کی حفاظت فرما لے. یا اللہ ہم کمزور ایمان والے لوگ ہیں, ہم کمزور ایمان والے بندے مولا. یا الہ العالمین یا رب الرحیم
हमारा ईमान कमजोर है या जलजलाली वली कुरौब या अरहमराहिमीन या अरहमराहिमीन। जिस तरह अब तक आप नेमतों में रख रहे हैं सुबह दोपहर शाम रात और आपने अब तक रखा है अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह इसी तरह इन्हीं नेमतों के अंदर हमें दुनिया से ले जाइएगा मौला। या अल्लाह हम सब की उम्रों में बरकत अता फरमाकर नेक आमाल में भी ज्यादा से ज्यादा करने की तौफीक अता फरमा दे। ए इलाहुल आलमीन ए अरहमुर राहिमीन, जो आपके महबूब सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगा वो सब हम सब के हक में कबूल फरमा लीजिए। जिन जिन चीजों से पना मांगी उन सब से हम सबको पना अता फरमा दीजिए। اللهم كل خير لكل مسلم ومسلمة اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين।